मोदी सरकार रेलबाई को घरेकरण करने को मसुदा करुवा अभियोग करिछि सीटू संगठन। प्रतिवाद में मंगलवार दिन सीटू सुंदरगढ़ जिला कमिटी पक्षर राउरकेला रेल स्टेशन सम्मुख में विक्षोभ प्रदर्शन करा जायतिला। एही विक्षोभ में सीटू नेता विमान माइती राजकिशोर प्रधान समेत बहु कर्मी जोग देइथिले। मोदी सरकार जनहितकर कार्य को अणदेखा करी पुंजीपति कार्य करुवा अभियोग करिछि सीटू संगठन। सारा भारत वर्ष रे नरेंद्र मोदी को जो सरकार रेलबाई को घरोकरण करुच्ची ता विरुद्ध रे आमर आंदोलन। रेलवे जो अच्छी जनता संपत्ति रे तैयारी होईची, जनता सेवा पाई तैयारी होईची, आज ताकू जन गुटे लोक हाथ रे आदानी हाथ रे आज देशर सब परिवहन व्यवस्था से पोर्ट हो एयरपोर्ट हो रेलवे सबको जनक हाथ रे दे दूची पूरा देशर परिवहन। एवं यही जो अच्छी रेलवे जगह अच्छी रेलवे प्लाटफर्म अच्छी रेलवे घर अच्छी से जो लोक मानकर जो जगह अच्छी से बड़ बड़ कॉर्पोरेट मालिक माने होटेल करेंगे, जो साधारण लोक रोचंती साधारण लोक अच्छी असुविधा पड़े। ये छड़ा जो रेलवे जो सुविधा थिला सीनियर सिटीजन कंसेशन ता बंद कराई। एवं देखुथिबे जे वंदे भारत परी द्रुतगामी ट्रेन चलाचल करुच्ची, जो थे कि साधारण लोकर यात्री जीवार कौन व्यवस्था ना से गुरुत्व दिया। जो ट्रेन गुड़ी चलो से एसी बोगी सब अधिक जेनेल कंपार्टमेंट पाई उठे दूसरी तेणु साधारण लोक सब असुविधा सृष्टि होती। विरुद्ध रेलवे घरोकरण विरुद्ध में आम आज विक्षोभ प्रदर्शन करुचु। राउरकेला CITU सुंदरगढ़ जिला तरफ आम विक्षोभ प्रदर्शन करुचु। रेलवे भारतीय रेलवे पब्लिक सर्विस सेवा संस्था भाव में गठन करा लोक मान सेवा जोगाई देवाई। वर्तमान 2014 पर जो सरकार आसला पर ए कम्प्लीटली एटा प्राइवेटाइज करने विशेषकर देखिए साधारण लोक सेवा न करी केवल कॉर्पोरेट एवं बड़ बड़ पुंजीपति एवं जो माने पैसा दे पारे से व्यवस्था करा जाउची। साधारण लोक किभली परिवहन करेंगे तार व्यवस्था कराउनी। आपनकर पैंडेमिक समय सीनियर सिटीजन मानकर जो कंसेशन बंद कर दिया गला ए पर्यंत मध्य ताको विड्रॉ करागला नहीं। सीनियर सिटीजन और भिन्नक्षम मान को कंसेशन मिलला नहीं, किंतु बड़ बड़ माने माने रेलवे हरिलुट चलछि, किंतु साधारण लोक को जो सुविधा सुजोग मिलिया कथा ता मिलु नहीं। ता सहित आमे दाबी करूछु प्रधानमंत्री को आज दाबी पत्र उपस्थापन करिवो। आमे उपस्थापन करिवो जे तुरंत तालचेर बिमलागढ़ रेलपथ जोड़ा सुंदरगढ़ जिलावासी पश्चिम ओडिशार बहुत बड़ दिनर दाबी तालचेर बिमलागढ़ रेलपथ ए पर्यंत मध्य कंप्लीट हो पारला नहीं। ता सहित राउरकेला को मॉडल स्टेशन करने घोषणा करते सरकार, मॉडल स्टेशन ए पर्यंत हो पाला नहीं। एस्केलेटर लगी किंतु एस्केलेटर चालू नहीं। सीनियर सिटीजन माने एवं जो माने रोगी माने आछंती से माने लिफ्ट व्यवस्था मध्य एठी हो पाला नहीं। राउरकेला रेलवे स्टेशन हो पाला नहीं। सुंदरगढ़ जिलार विभिन्न रेलवे स्टेशन मध्य विकास हो पाला नहीं। ए समस्त दाबी को आमे आज उपस्थापन करूछु सरकार पाखरे एवं आशा करूछु सरकार ए दिगरे निश्चित भाव पदक्षेप नेबे एवं रेल को घरोकरण करने जो पदक्षेप नहीं।